हेलो, मैं आपका दो डिजिडोन लेके आया हूँ आपके सामने एक नए पेशेंट को। आज हमारे पास में आया एक ओप्पो का A16 मोबाइल। कस्टमर का कहना है इसके अंदर ये रखे रखे मोबाइल अपने आप बंद हो गया। मैंने रात को रखा था, उसके बाद में सुबह उठ के देखा तो इसमें डिस्प्ले नहीं आ रही है। फ़ोन कॉल्स वगैरह आ रही है लेकिन डिस्प्ले पे कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो देखते हैं, चलो उस पर क्या बीमारी है क्या नहीं, और कस्टमर को सही करके देते हैं। चलो चलते हैं।